दोस्तों जय हिंद। दोस्तों राजस्थान के जैसलमेर जिले में एक गांव में उस समय हड़कंप मच गया जब तेज धमाके के साथ एक मिसाइल गांव से ही कुछ ही दूरी पर जा गिरी। मिसाइल के गिरते ही तेज धमाका हुआ, गांव में हड़कंप मच गया। लोग तुरंत अपने घरों से बाहर निकलकर आए और सेना को सूचना दी, जिस पर तुरंत पुलिस और सेना की एक टीम मौके पर पहुंच गई। जानकारी के मुताबिक भारतीय सेना अभ्यास कर रही है इस वक्त पोखरण रेंज में, और ये मिसाइल जो थी भारतीय सेना की तरफ से लॉन्च हुई थी, लेकिन ये अपने टारगेट को मिस कर गई और भादरिया गांव की सरहद के पास ये जा गिरी। घटना शनिवार की शाम 4 से 5 बजे के बीच हुई, जब गांव के आसपास तेज धमाके की आवाज सुनाई पड़ी। अचानक से तेज धमाके की आवाज सुनकर आसपास के लोग दहशत में आ गए। जब कुछ लोग अपने घरों से बाहर निकले तो देखा मिसाइल का खोल गिरा पड़ा है। तेज धमाके के साथ गिरी मिसाइल की घटना सेना को दी गई सूचना पर स्थानीय पुलिस और सेना मौके पर पहुंची और मिस टारगेट हुई मिसाइल के पिछले हिस्से के मलबे को अपने कब्जे में लेकर एक गाड़ी में लोड कर फील्ड फायरिंग रेंज में ले जाया गया। आपको बता दें, जैसलमेर के जिस इलाके में ये मिसाइल गिरी वह फील्ड फायरिंग रेंज के पास है। जानकारी के मुताबिक लाठी क्षेत्र के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में शनिवार को नियमित अभ्यास चल रहा था। इस दौरान दागी गई एक मिसाइल अपने टारगेट से भटक गई। फील्ड फायरिंग रेंज में वायरिंग के पास भादरिया गांव से 500 मीटर दूर जाकर जो है यह मिसाइल गिरी। धमाके की आवाज सुनकर भादरिया गांव के लोग घरों से निकले और एक मिसाइल का खोल दिखाई पड़ा, जिसके बाद उन्होंने सेना और पुलिस को सूचना दी। मौके पर सेना और पुलिस पहुंची। खाली खोल को बरामद कर लिया गया है, लेकिन बड़ा सवाल कि सेना की मिसाइल अपने रास्ते से भटकी कैसे? क्या कोई चूक हुई है? उम्मीद है जल्द ही कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठेगी और पूरे मामले की जांच होगी कि मानवीय चूक है या फिर मिसाइल के अंदर ही कुछ खामी थी।